हवा चलना शुरू हो गई है भाई। ओह माय गॉड, पूरा दरख्त इतनी बुरी तरह हिल रहा है। गाइस देखिए आप, हो रही थी, अब तूफान का बता रहे हैं कि तूफान आने वाला है, जिसकी वजह से हवाएं चल रही हैं। बंदे जो होते हैं ना, इनका खास ख्याल रखा करें, क्योंकि ना बारिश में जब बहुत तेज़ बारिश होती है तो इनके जो दरख्त के घर होते हैं ये सब टूट जाते हैं। तो कोशिश करें इन लोग के लिए ना अपने घर में खाने पीने का छत पे रख दें। जैसे ये आप देख सकते हैं, ये देखिए ये पी रहे हैं ना, इस तरह बस इनका ख्याल रखें कि ये कुछ पानी वगैरह दे दें इनको, या कुछ रोटी वगैरह रख दें, क्योंकि इस तेज़ बारिश में ना इनके घर टूट जाते हैं बेचारों के, और ये परेशान हो जाते हैं। देखिए वो पानी लेकर, आई थिंक छोटा बेबी है इसका, इसको खिला रहे हैं। वो फ्लाई नहीं कर पा रहा सही से, क्योंकि इसके कलर से ही लग रहा है कि छोटा बच्चा है। इतनी तेज़ हवा है, माँ बाप का कोई मुकाबला नहीं कर सकता। मुझे वो परिंदे हो, इंसान हो, जानवर हो, कोई भी हो, माँ बाप हो। बस इस तेज़ बारिश में आप ये ख्याल रखें कि आप इन लोग भी देखें। अब ये जाके ये भी आ गया। इनके खाने पीने का आप इंतज़ाम कर दें अपनी छतों पर, ये बेचारे बहुत परेशान हो जाते हैं। हम तो अपने घर में होते हैं, ब्लैंकेट में होते हैं, इंसान के साथ साथ ये जो परिंदे जो होते हैं ये भी परेशान होते हैं बारिश में, घर टूट जाते हैं इसलिए जो दरख्तों पर होते हैं। और हवा इतनी तेज़ चल रही है इससे ये अपने घरों से बाहर आ गए हैं। जो मैं आपको दरख्त की स्टोरी पर वीडियो दिखा रही हूँ, ये वही उसी दरख्त की है। इनका आई थिंक घोंसला जो होता है वो टूट चुका है, जो इनका घर होता है वो टूट गया है, और ये बाहर आ गए हैं अपने दरख्त से। दो ये और बाकी ये बेचारे चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं। ऐसे रिस्क देने वाला तो अल्लाह ही, अल्लाह के अलावा कोई नहीं कर सकता। अगर हम ये छोटा सा काम कर दें, छत पर पानी का इंतज़ाम कर दें इनके, और खाने पीने का कुछ सामान रख दें, तो हमें बहुत सवाब भी मिलेगा और इनका भी फ़ायदा हो जाएगा। हवा इतनी तेज़ चल रही है कि दरख्तों से आम श्योर जितने भी इनके घर वगैरह होते होंगे वो टूट गए होंगे। ये देखिए ये लोग अब इनके घर में जाके ढूंढ रहे हैं, इनके घर में ढूंढ रहे हैं कुछ। बच्चों के लिए जाते हैं ज़ाहिर, और उनके खाने पीने का अरेंजमेंट करते हैं। अल्लाह ताला ने ये सलाहियत इंसान के साथ साथ इन लोग में भी रखी है, अपने बच्चों का ख्याल रखता है। अभी इसको साफ़ कर रहा है, फिर खिलाएगा ये इसको। जब ये खिला रहा था वो पार्ट मेरे से वीडियो में बना नहीं, वरना मैंने देखा था कि ये खिला रहा था अपने बच्चों को। क्या चल रहा है? मैं अभी नीचे से जा रहा था। कहाँ जा रहे हो आप? बर्गर लेने। बेटा बहुत तेज़ हवा चल रही है। कोई बात नहीं, साइकिल मैं बर्गर लेने जा रहा हूँ, किसी को बोलना नहीं।
आराम से जाओ। बर्गर बर्गर बस खाना खाना, अंसर को खाना चाहिए बस हर वक्त। साइकिल भी छोटी लग रही है अंदर की, तो अब इतना मोटा हो गया। ये देखें, इतनी सी साइकिल लग रही है, ऐसा लग रहा है इतना बड़ा हाथी बैठ गया साइकिल पे। अब ये जब वीडियो में सुनेगा ना